आज तार मुखा खोलुछि जदि प्रकृत रे मोहन सरकार कर आंतरिकता थांदा ओडिशा वासी को तांकर अस्मितार शीर्ष रे पहुंचेबा पई ताहले समाने तुरंत जे दोषी ताको ऊपर दृढ़ कार्यानुष्ठान निथाते सबटो दुखर कथा ए पूरा घटना भितरे जे सरकार गोटे मुहर कहउचंती ओडिया अस्मितार कथा एवं ओडिया केमिति तार सम्मान रो शीर्ष रे पहुंचीबो आरो पटे जड़े अण ओडिया को निस्तुक माड़ मारुचंती ए कथा हाटरे पड़ी दांडरे गडी आज ओडिशा ए घटना को लेकी सर्व भारतीय स्तर रे लज्जित होची निंदित होची गणमाध्यम रे आज शिरोनामा पाल्टी घटना एवं चारिआडे चर्चार विषय है किंतु राज्य सरकार नीरव रहिबा कोठी ना कोठी तांकर प्रकृत जो मनसा रहिछि जो क्षमता लोभ ए पछरे रहिछि एवं क्षमता पाई समान किछि करिवे जो हाथ में छेप पकईथिबे सेही मोहन ताकू चाटिबे एभली काम मोहन सरकार करूछन गोटे गणतंत्र रे लोकतंत्र रे आईन समस्तक पाई समान थाए LIT Luxury Institute of Technology LIT provide a graduation course BCA, BSc Computer Science, BSc ITM and BSc Data Science in Bhubaneswar. Contact number 067425444690. LIT Luxury Institute of Technology.